ओम नमः शिवाय। जय महाकाल, जय गुरुदेव। वेलकम टू माय चैनल सतीश शर्मा योगा हेल्थ। दोस्तों, आज के दौर में बहुत तनाव से सब हम गुजर रहे हैं, पूरा विश्व। और वो तनाव का सीधा असर हमारे ब्रेन, हमारे मस्तिष्क पे जा रही है। और ब्रेन पे इतना तनाव लेके रोजमर्रा की जिंदगी से जो गुजर रहे हो आप, ब्रेन हैमरेज का बहुत बड़ा खतरा उससे हो रहा है, ब्रेन स्ट्रोक। तो आज हम टू द पॉइंट आके बात करते हैं कि ऐसी कौन सी प्राणायाम है जिससे हमारा ब्रेन पूरी तरह से सुरक्षित रहे और पूरी ऊर्जा के साथ काम करता रहे, हेल्दी रहे। और वो प्राणायाम का नाम है भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम एक रामबाण की तरह है जो हमारे ब्रेन को कवच की तरह उसकी सुरक्षा करती है, उसके पूरे फंक्शंस को प्रॉपरली स्टिमुलेट करती है। देखिए, हमारा ब्रेन ऐसे तो कई हिस्सों में बटा हुआ है, लेफ्ट ब्रेन है, राइट ब्रेन है, लेकिन उसके कुछ ऐसे ग्लैंड्स हैं जिससे कि हमारी पूरी जिंदगी उसी के ऊपर निर्भर रहती है। जिसमें से सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो एक होता है पीनियल ग्लैंड। पीनियल ग्लैंड जो है वो हमारे नींद से, हमारे स्लीप डिसऑर्डर से कनेक्टेड है। अगर कभी भी आपको नींद की कोई भी तकलीफ होती है तो इसका मतलब है कि हमारा जो पीनियल ग्लैंड है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। देखिए, पीनियल ग्लैंड जो है एक हार्मोन्स वो ग्लैंड हमारे बॉडी में छोड़ता है जिसको हम लोग मेलाटोनिन के नाम से जानते हैं। ये ग्लैंड अगर प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है तो आप समझो कि आपको नींद की बहुत ही कमी हो जाती है। बॉडी के अंदर जो हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं, हर एक ग्लैंड का एक काम होता है, उसी में से एक सबसे इंपॉर्टेंट जो ग्लैंड है वो है आपकी पीनियल ग्लैंड, जो कि मेलाटोनिन करके हार्मोन्स बॉडी के अंदर प्रोड्यूस करती है, जिससे कि आपकी नींद और ये सब चीजों को बैलेंस करती है आपको प्रॉपरली। दूसरा जो आता है वो है आपका पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो एक पीच साइज, एकदम दाने की तरह छोटे रहते हैं, जो कि हमारे मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है। सारे ग्लैंड्स को वो कंट्रोल करता है। और उसके बाद जो है वो है आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा, जो कि बॉडी के अंदर हमारे हार्ट को, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम्स को, जो हम श्वास लेते हैं, ब्रीथिंग्स लेते हैं, बॉडी डाइजेस्ट करती है, खाने को डाइजेस्ट करती है, और स्नीजिंग, कफ वगैरह सब ये इससे कनेक्टेड है। और एक ग्लैंड है जिसको हाइपोथैलेमस ग्लैंड कहते हैं, जो डायरेक्टली हमारे नर्वस सिस्टम से कनेक्टेड है। तो दोस्तों, ये हर एक ग्लैंड्स के बारे में हम डीप में नहीं जाते, लेकिन मैं बता रहा हूँ थोड़ा कि हर एक का काम क्या है। हाइपोथैलेमस का एक काम है जो नर्वस सिस्टम से है। मेडुला ऑब्लोंगेटा जो हार्ट के ब्लड वेसल्स को डायरेक्टली वो उसको रेस्पिरेटरी सिस्टम के साथ उसके ऊपर पूरा पंपिंग करने की कनेक्टिविटी जो रहती है वो कंट्रोल करती है। और उसके बाद में पीनियल ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड है। पीनियल ग्लैंड जो कि हमारे पूरे नींद को, जो मेलाटोनिन करके हार्मोन्स आता है उसको प्रोड्यूस करती है। तो इन सब को बैलेंस कैसे करना है, क्योंकि बहुत ही ये वर्ड्स ऐसे हैं, हम नहीं जाते इसके पीछे, हम सीधे वर्क पे आते हैं कि इसको बैलेंस कैसे करना है, इसको वर्किंग पोजीशन, वर्किंग मोड में कैसे रखना है। तो इसको भ्रामरी प्राणायाम के जरिए बहुत ही अच्छी तरीके से आप पूरी तरह से इसको कर सकते हो। भ्रामरी प्राणायाम बहुत इजी प्राणायाम है, बस आपको थोड़ा सा अपने शरीर पे ध्यान देते हुए इसको ब्रेन को स्टिमुलेट करने के लिए करना है। कैसे करना है? दो तरीके होते हैं। सबसे पहला तरीका मैं बताता हूँ, जो कि आम तरीका है, थोड़ा सा आपको टफ लगेगा बट ऐसा कुछ है नहीं। आपको क्या करना है, दोनों हाथ जो हैं, आपके जो थंब है, अंगूठे, ईयर्स के जो आपके यहाँ पे है, राइट और लेफ्ट, यहाँ पे जो एक ढक्कन की तरह है आपके, वहां पे आपको दोनों आंखें बंद रखते हुए इसे प्रेस करना है। उसके बाद में जो छोटी उंगली है ये नाक के नीचे रखना है आपको, और दूसरी उंगली आंख के थोड़ा सा पलकों के ऊपर, आईलिड्स के नीचे, और उसके बाद में दोनों उंगलियां यहाँ पे रखना है। इस तरह से आपकी पोजीशन बन जाएगी। इसके कई तरीके हैं, मैं एकदम आसान तरीका बता रहा हूं आपको। ठीक दोनों नासिका के नीचे आपने इस उंगली को, छोटी स्मॉल फिंगर को, रिंग फिंगर को आंखों के ठीक थोड़ा ऊपर, जहाँ पे नोज हमारे कनेक्टिविटी होती है, जहाँ पे आंखें, नाक का आज्ञा चक्र के ठीक नीचे, वहां पे रख सकते हो इस तरह से। और बाकी की दोनों उंगलियां यहाँ ऐसे रखनी है। अगर आपको ऐसे कंफर्टेबल लग रहा है, एक पोज ये है, नहीं तो दूसरा पोज है,
आप इसको आंखों को यहाँ पे और एक ऐसे भी कर सकते हो, वॉट एवर यू फील ईजी। बट ये काफी कंफर्टेबल रहेगा आपको ऐसे, इस तरीके से आंखों के यहाँ पे दोनों उंगलियों को आपने रख लिया, बाकी दोनों छोटी उंगली यहाँ पे। अब करना क्या है आपको, दोनों जो ईयर आपके हैं वो अपने थंब से हल्का सा प्रेस कर दिया है, अंगूठे से प्रेस कर दिया है। अब आपको लंबी गहरी सांस लेनी है, लॉन्ग डीप ब्रेथ इन, एकदम लंबी गहरी सांस, और सांस को बाहर छोड़ते हुए आपको हमिंग साउंड करनी है। जैसे मधुमक्खियां ठीक जिस प्रकार से साउंड निकालती हैं उस तरह से आपको सांस को बाहर डालते हुए निकालना है। लेट अस ट्राई नाउ। एक लंबी गहरी सांस अंदर, तो देखा आपने, भौरा जिस तरह से आवाज करता है ठीक उस तरह से आपको आवाज करनी है। आपके इस प्रोसेस में इको साउंड सुनाई देगा अंदर, जो कि पूरे ब्रेन को हमारे स्टिमुलेट करता है। तो जैसे इको साउंड जाएगा, हमारे सारे ग्लैंड्स जो हैं वो पूरी तरह से एकदम एक्टिवेट होते हैं, उनको एक वाइब्रेशंस मिलेंगी, तरंगे मिलेंगी, जिसका सीधा सीधा असर हमारे सारे ग्लैंड्स को काफी अच्छे तरीके से मिलेगा। तो ये एक तरीका हुआ। ये आपको कम से कम एक 4 से 5 मिनट करना है, 4 to 5 मिनट्स। करना क्या है, लंबी गहरी सांस लेना है और सांस छोड़ते हुए आपको भौरे की तरह आवाज निकालना है, जैसे आप जब ट्राई करेंगे आपको ज्यादा समझ में आएगा। आपकी जो यहाँ पे है इसको इस तरह से बंद रखना बहुत जरूरी है, जो हमारी ईयर्स के बाहर की इस दोनों को अंगूठे को हल्का सा प्रेस कर सकते हैं। अब आते हैं सबसे आसान तरीका पे। आसान तरीका ये है कि सीधे आपको अंगूठे से अपने, ये देखिए, ये जो है आपकी दोनों साइड के राइट और लेफ्ट के, जिसे हम हल्का सा ऐसे प्रेस कर सकते हैं, इसे दोनों साइड से। ये देखिए, इसे हमें हल्का सा प्रेस करना है, जैसे कि अभी ये अंगूठे से मैंने हल्का सा ऐसे प्रेस किया है। ठीक इस प्रकार आपको प्रेस करना है, लाइक दिस वे। राइट वाले को भी, लेफ्ट वाले को भी। ये पार्ट को सिर्फ आपको हल्का सा ऐसे, एक्सटर्नल ईयर का जो हमारा पार्ट है, इसे हल्का सा प्रेस करना है। तो बहुत ही आसान तरीका है। अभी जो सेकेंड वाला बताऊंगा मैं, यहाँ पे जो प्रोसेस होगा, यहाँ पे भी आपको अपनी रीढ़ की हड्डी सीधी रखनी है, लंबी गहरी सांस लेनी है और हमिंग साउंड के साथ सांस को बाहर एक्सेल करते हुए आपको सांस को बाहर फेंकना है, एकदम स्लोली। सपोज हमने सांस लिया एक 4 सेकंड में, तो 6 सेकंड में आपको एक्सेल करते हुए हमिंग साउंड के साथ करना है। लेकिन यहाँ पे इस प्रोसेस में एक चीज अभी ऐड हो जाएगा आपका, वो है कि अपने जो जबान को है, टंग को, जबान को अपने ऊपर ऐसे टच करना है, माउथ के ऊपरी भाग को, इस तरह से।
जैसे कि ये आपकी जीभ है, तो इसको ऐसे थोड़ा सा ऊपर वाले तालू के हिस्से में ऐसे थोड़ा सा उसे ऐसे टच कर देंगे, इस तरह से। वेरी गुड। अब हम दोनों हाथों से इसको करेंगे। कैसे करना है? लेट अस हैव द वेरी इजी मेथड। ये अंगूठे को आंखें बंद कर लेंगे, और जो मैंने बताया आपको कि हमारे जो एक्सटर्नल ईयर के यहाँ पे जो है उसको हल्का सा हम लोग दबा देंगे, इस तरह से। फिर से लंबी गहरी सांस अंदर, देखा आपने कितना आसान है। दिखने में थोड़ा हार्ड लग रहा होगा, लेकिन जब आप करोगे इतनी आपको आराम मिलेगी, इतनी शांति मिलेगी। क्योंकि जिस तरह से हम बंद करते हैं दोनों कानों को और फिर हमिंग साउंड जैसे ही निकालते हैं तो पूरा इको साउंड वाइब्रेट होता है। तरंगे हमारे पूरे मस्तिष्क में, पूरे माइंड में हमारे वाइब्रेशंस फील होती हैं और बहुत ही रिलैक्स रहेगा आपको। तो आइदर यू कैन डू दिस वे, या फिर जैसे मैंने बताया आपको, दोनों में से कोई भी कर सकते हैं या दोनों कर सकते हैं। तो डू इट, बहुत ही इसका फायदा मिलेगा। आपके शरीर की सारी तनाव, सारी टेंशन्स खत्म हो जाएंगी, सारे स्ट्रेस दूर होंगे। नींद अगर आपको नहीं आ रही है तो उसका भी बहुत ही बड़ा फायदा होगा इससे, क्योंकि स्ट्रेस में सबसे पहला जो हमारे शरीर पे इम्पैक्ट होता है, हमारी नींद चली जाती है। तो मैंने जो आपको बताया कि मेलाटोनिन करके, मेलाटोनिन इज द हार्मोन्स जो कि हमारी ग्लैंड उसको सीक्रेट करती है और उसके वजह से हमारी पूरी नींद बैलेंस होती है, जो कि पीनियल ग्लैंड है। पीनियल ग्लैंड ही मेलाटोनिन हार्मोन्स को पूरी बॉडी के अंदर उसको नींद के रूप में मौजूद रहती है। लेकिन अभी वो चीज अगर आपका बैलेंस नहीं है तो डेफिनेटली देयर विल बी अ स्लीप डिसऑर्डर। तो इस पूरे प्राणायाम का भरपूर फायदा उठाइए, स्वस्थ रहिए, क्योंकि असली पूंजी आपका सेहत ही है, आपका हेल्थ। और ये हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि हेल्थ इज अ वेल्थ। लेकिन अगर इस पूंजी को पूरा विश्व अभी देखा जाए तो जिस बीमारी, जिस वायरस की चपेट में चल रहा है, उस वायरस के चपेट में आने का कारण ही यही है कि लोगों की इम्यून सिस्टम बहुत कम होते जा रही है, इन्फेक्शन लेवल काफी बढ़ते जा रहा है, शरीर की क्षमता बहुत कम होते जा रही है। हमारे शरीर के अंदर जो भी बैक्टीरियाज हैं वो उनके में लड़ने की जो प्रतिरोधक शक्ति, जो इम्यूनिटी पावर होनी चाहिए, वो बिल्कुल भी नहीं हो पा रही है। तो उसको बढ़ाने के लिए कुछ न कुछ करते रहिए, क्योंकि अगर कुछ भी नहीं करोगे तो यू नो कि ना रुपया काम आने वाला है, ना पैसा काम आने वाला है। एक दिन जब आप अस्पताल में चले जाओगे तो दोस्त यार भी 1 दिन 2 दिन 3 दिन आएंगे, चौथे दिन से फिर उनकी भी एक सिंपैथी रह जाएगी, सिर्फ आपको अकेले झेलना पड़ेगा। तो जितना हो सके योगा, मेडिटेशन, प्राणायाम, जो आपको कंफर्टेबल लगे, प्लीज प्लीज डू इट। एटलीस्ट पूरे दिन में 1 घंटा तो निकाल ही सकते हैं। देखिए, आपकी आत्मा तृप्त होगी, मन प्रसन्न होगा, तो अपने आप सब चीजें, नेचर भी हमें सपोर्ट करेगी। लेकिन अगर आपके पास बहुत सारी चीजें हैं, मन की शांति नहीं, तृप्ति नहीं है, ये काम वो काम, कुछ भी ढंग से कुछ भी काम नहीं किया जा सकता। तो अपने शरीर का ख्याल रखिए, अपने सेहत का ख्याल रखिए। ये परम पिता परमेश्वर का दिया हुआ एक शरीर है, इसके अंदर जो हमारी श्वास है, जब तक इस शरीर में है तब तक उस श्वास को हम अपनी ऊर्जा के साथ पहचान जा सकते हैं। सो टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, कीप स्माइलिंग। जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते रहेंगे मेरे दोस्त। सी यू सून। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी। जय महाकाल, जय गुरुदेव, जय हिंद। थैंक यू।